तो देख लो भाई, जिस तरह ऑयल ब्रेक करे ही नया टापा, इससे पीछे पीछे का सारा नया। पुरानिया ये रहा फोर्ड है, वो फोर्ड 3600। ये जो गेयर बक्सा है वो है उछलिए पायदान लगेंगे इसमें। जो इंजन है, हाँ लग रहे हैं। इंजन है वो थोड़ा सा मतलब पहला इंजन ओके था। ये अगला पावर स्टीयरिंग कर दिया, हाईवे पावर स्टीयरिंग है ये। इसमें तो क्या कर रहे यार, वाटर बॉडी नहीं लगी है, T20 का हिस्सा है। और ये जो पावर स्टीयरिंग की ढोलकी है ऑयल की, दोनों फिल्टर नए हैं। कच्चा मोबिल है, कच्चा सील, लिंक का सेट कंप्लीट है। लिंक है जो ये टोटल पूरा सेट न्यू है। और ये नए टायर हैं इसके पीछे के MRF के, चारों रिम नई, चारों टायर नए। जिस भाई को कराना है वो अश्विन भाई से संपर्क करें।